आज माशाल्लाह मेरे भाई मैं ना आपको मुकाबले वाली आपको बकरियां आपको दिखाने लगा हूँ, जो सबसे ज़्यादा हैवी और मुकाबले पे बकरियां होती हैं ना, सिर्फ उस मुकाबले वाली बकरियां की आपको पहचान करवाने लगा हूँ। एक एक बकरी आपको करके दिखाऊंगा। सिर्फ वीडियो आपने मुकम्मल आपने एंड तक आपने देखनी होगी। इन नस्लों की मैं आपको पूरी तफसीली आपको बताऊंगा। ये नस्लें आपको कौन से दिखा रहा हूँ, ऐसे किसी के पास भी नस्लें मौजूद नहीं होती। आज मैं अपने भाइयों का शौक़ करवा रहा हूँ। आज आपको सिर्फ नस्लें की पहचान कराता हूँ। ऐसी हैवी नस्लें ना यकीनन आप देखते हैं और खरीदने मजबूर हो जाएंगे। जिस दोस्त ने ऐसी नस्ल लेनी है ना, जितना जल्द से उसके फ़ौरन कॉल करें। ऐसी नस्ल अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज आपको पहली बार आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी दोस्त कहते हैं यार यूसुफ भाई आप ना कोई हमें मुकाबले वाली बकरियां और गब्बन तैयार बकरियां में दिखाएं। हमें तैयार बकरियां चाहिए जो 1.5 किलो 2 किलो एक टाइम का दूध देने वाली बकरी हो। एक एक करके दिखाऊंगा, लाट भी दिखाऊंगा। आज जो मैं आपको बकरियां दिखा रहा हूँ, कौन सी बकरियां आपको दिखा रहा हूँ, नस्ल की मैं आपको पूरी तफसील बताऊंगा। किस बकरे से गब्बन हुई है, बकरा वो भी मौके पे मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह ये बकरा खड़ा हुआ है, इसी बकरे से माशाल्लाह टाइगर से हमने इनको गब्बन कराया। ये बकरा है, इनको छोड़ नहीं सकते क्योंकि ये बकरियां गब्बन है। अगर छोड़ते हैं ये बकरियों को ख़राब करता है, फिर बकरियों को, और ये बकरियां बच्चे गिरा देती है। बाकी आपको एक एक करके आपको दिखाता हूँ। वीडियो सिर्फ आपने मुकम्मल देखनी होगी मेरे भाई। ये मेरे भाई मैं आपको अलहदी अकेले करके बकरी आपको दिखा रहा हूँ। इसका पहले आप हमाना देखें माशाल्लाह। आप इनका आगे से भी हमाना दिखाता हूँ, बैक से भी हमाना दिखाते हैं। ये हमाना देखें मेरे भाई। अगर चीज़ रखें मेरे भाई आप ऐसे रखें, ऐसी चीज़ से आपको फ़ायदा भी हो सकता है, इजाफा भी हो सकता है। आप इसकी खूबसूरती, आप इनका हुस्न देखें। बात मेरे भाई छोटी बड़े की नहीं होती, बात नस्लें की होती है। अगर नस्लें रखें आप ऐसी रखें, ऐसे बकरी रखें, इंशाल्लाह आपका गोट फार्म इंशाल्लाह आपका कामयाब होना है मेरे भाई। अगर फंडरें लेते हैं आप, दोगरी बकरियाँ लेते हैं मेरे भाई, आपकी गोट फार्मिंग भी आपकी कामयाब नहीं होती। फिर आप हमें कॉलें करते हैं यार, कहते हैं यार यूसुफ भाई आप ना हमें कोई अच्छी बकरियां में दिखाएं जो हम कामयाब हो सके, फ़ायदा हो सके हमें। बाकी नंबर 2 पे आप ये भी बकरी आपको दिखा रहा हूँ मेरे भी, आप इसका भी आप हमाना देखें। और तैयार बकरियां मेरे भी आपको दिखा रहा हूँ, इसके हमाने देखें मेरे भाई। ऐसी बकरी हर बकरी नहीं होती मेरे भाई जो ऐसे बड़े बड़े हमाने वाली, ज़्यादा दूध देने वाली बकरी, 3 4 बच्चे देने वाली बकरी, हर बकरियाँ नहीं होती, इनके नस्लें होती हैं। वही नस्लें सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। अगर ऐसी नस्लें रखें, जितना जल्दी हो सके कॉल करें, इन बकरियों को बुक करवाएं। इंशाल्लाह आप मुनासिब पैसे में आप गोट फार्मिंग आप तैयार कर सकते हैं। और भी बकरी मैं आपको दिखाता हूँ। 2 नंबर पे आपको दिखा दिया, नंबर आपको 3 पे दिखाता हूँ। अगर इसमें एक भी चाहिए एक भी मिलेगी, अगर लाट भी चाहिए लाट भी मिलेगी मेरे भाई। आप ये देखें मेरे भाई, लेकिन आप नस्ल की पहचान करें मेरे भाई। रेट अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहुत ही कम होते हैं। पाकिस्तान के जितनी गोट फार्म है ना अल्हम्दुलिल्लाह 10 तो 12 हज़ार हम बकरियाँ हम सस्ती देते हैं। क्यों? अल्हम्दुलिल्लाह हम विरासत से काम करें, हमारी अपनी बकरियों की ब्रीड है। हम जिस रेट पे हम देना चाहें अल्हम्दुलिल्लाह हम आपको दे सकते हैं, लेकिन चीज़ आपको एक नंबर प्योर की पहचान करवाते हैं। अगर गोट फार्मिंग करनी है मेरे भाई, आप इन बकरियों की गोट फार्मिंग करें। अगर ऐसी बकरियों के जो बकरे होते हैं ना मेरे भी, आपको बताऊँ 6 महीने का कितने का सेल कर सकते हैं, कम अज़ कम 6 महीने के इनका बकरा जो इतना 60-70 हज़ार का सेल कर सकते हैं। अगर गोट फार्मिंग करें, आप इन बकरियों से काम करें, इंशाल्लाह आप कामयाब होंगे। ये आप जितना जल्दी हो सके मेरे भी आप हमसे रब्ता करें, अल्हम्दुलिल्लाह आपको ये बकरियाँ आपको मिल जाएंगी। ये बकरियां कम से कम कितना टाइम की गब्बन है, ज़्यादा से ज़्यादा कितना टाइम की गब्बन है मेरे भाई, आपको पूरी आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको तफसील आपको बताऊंगा। ये बकरियां साल में कितना बार बच्चे देती हैं, 1 बार देती हैं, 2 बार देती हैं, और इनकी एवरेज क्या होती है, ये कहाँ पे पाल सकती हैं बकरियां, मुंह से क्या है, पूरे अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको इनके बारे में डिटेल अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको बतानी है। ये जो बकरियां मेरे भी आपको 14 बकरियां आपको दिखाऊँ, एक कम 15वां जो है ना वो बकरा मैंने आपको दिखा दिया है। ये बकरियां 3 तो 4 बच्चे देती हैं, 3 तो 4 बच्चे देते हैं। 6 महीने में 1 बार देते हैं, साल में 2 बार देते हैं। खुद हिसाब लगाएं अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कितना फ़ायदा है, आपकी सोच से अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा फ़ायदा है मेरे भाई। ये बकरा है, इसी बकरे से अल्हम्दुलिल्लाह गब्बन अल्हम्दुलिल्लाह इनको बकरियों को करा दिया। अगर बकरा भी चाहिए बकरा भी आपको मिलेगा, लेकिन बकरियों का रेट आपको अलग दूंगा, बकरे का रेट आपको अलग मिलेगा। बकरियाँ जो है ना पहले और दूसरे सूए में है, इसमें बूढ़ी बकरी कोई भी नहीं है, तमाम की तमाम अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान और यंग बकरी हैं। ये बकरी जो है ना कितना सूआ देते हैं, 25 तो 26 अल्हम्दुलिल्लाह ये बकरी एक सूआ देती है। अगर आप यही बकरी के 3 तो 4 महीने की गब्बन बकरी ना मेरे भी आपके पास हो गए, इंशाल्लाह ये बच्चे दे आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर खाली लेते हैं, फंडर लेते हैं बकरी आप 25 हज़ार वाली,
27,000 वाली वो फंडर होती हैं मेरे भी, उनमें कोई गब्बन नहीं होती मेरे भी वो, लेकिन वो चीज़ ये नहीं होगी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगर ये आपको जो रूसी आपको बकरियाँ आपको दिखा रहा हूँ ना, इसमें आपको इजाफा भी हो सकता है, इसमें आपको फ़ायदा भी हो सकता है। अगर लाट के लेनी है, लाट जितना हो सके जल्दी मुझे कॉल करें, इन बकरियों को बुक करवाएं। अल्हम्दुलिल्लाह आपको कार्गो भी हो जाएगी। आप आना चाहते हैं, अच्छी बात है, खुद आके आप देखभाल भी करके ले सकते हैं। जो लाट का रेट मेरे भी आपको देने लगा ना, लाट का रेट आपको एक मिलेगा। अगर चुन के लेते हैं ना, जो इसमें एक लेते हैं, दो लेते हैं ना, फिर उनका रेट उनके मुताबिक होगा। ऐसी बकरियां मेरे भी आपको पता है, कोई गोट फार्मूला नहीं दिखाता, ना किसी के पास ऐसी बकरियां मौजूद होती हैं। क्यों हम आपको दोस्तों को बकरियां दिखाते हैं? क्योंकि हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बकरियां जो है ना हैवी क्वालिटी की और अच्छी नस्ल की अल्हम्दुलिल्लाह बकरियां हमारे पास होती हैं। क्योंकि हम रेट आपको इतना मुनासिब देते हैं, क्योंकि काफ़ी दोस्त कहते हैं यार आप इतना रेट कम क्यों देते हैं? मेरे भाई देखो, इनके जो ओरिजिनल रेट है ना हम वो बताते हैं। लोग आपको ऐसे 70,000, 80,000, 60,000, 50,000 आपको रेट बता देता है, लेकिन कोई 60-50,000 नहीं बता रहे हैं मेरे भाई। लेकिन मैं आपको हर वीडियो में कहता हूँ, अगर आपने डेरा गादी खां में आपने आना है ना, एक बार बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आप विज़िट करना होगा ना, आपकी 100 से ज़्यादा आपको इंशाल्लाह आपको ज़्यादा मुनासिब रेट आपको मिल सकता है। ये सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह आपको रेट मुनासिब देते हैं। इनके मेरे भाई मैं आपको रेट आपको बताने लगा, इनका रेट कितनी है, सिर्फ बहुत मुनासिब 5,60,000, 5,00,000 इनका 60,000 इनका पूरी तादाद का मैंने आपको रेट बता दिया। बकरे का रेट इसमें साथ नहीं होगा, बकरे का रेट आपको अलग ही मिलेगा मेरे भाई।